ओम नमः शिवाय। शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी। जय श्री राम। रामायण अयोध्या कांड 8वां सर्ग। घोर तरल उर्गी यथा उगले अमृत बीज, त्यो रानी उर कलेश में भरे भाव अति नीच। भार बार नागिन यथा डसकर विष संचार, करे तथा उसने भरा उसमें वैर विकार। कल्पलता को हस्ती ज्यों देवे तुरंत उखाड़, त्यो कुल घर का प्रेम तरु कुब्जा दिया बिगाड़। पय पानी की प्रीति को मिल कांजी दे तोड़, ऐसे मंथरा ने मिल दिया मात मन फोड़। बार बार प्रहार से जाए वज्र भी टूट, फिर कुमति कुकथन से उसमें आई फूट। बहकर नीची भूमि पर जल नीचे को जाए, त्यो कुपंथ पर रानी को कुब्जा दिया चलाए। विषम विषैले बाण से बने वीर की घात, उसका वचन कुसंग से तथा हुआ विनिपात। विद्युत तार स्पर्श से शिथिल बने जो अंग, रानी मन दुर्बल मना पाकर अधम कुसंग। कीट विशैला तन बसा करे विशैली देह, त्यों कुब्जा विष वचन से उसका बिगड़ा नेह। मदिरा मलिन कुसम्मति करके रानी पान, मोहित मतवाली बनी करने को कुल्हान। उष्ण सुदीर्घ सांस ले बोली सह अभिमान, होगा राजा भरत अब कुब्जे निश्चय जान। घोर भयावह वनों में होगा राम निवास, बहिष्कृत प्रवासी बन भोगे वह दुख रास। पर उपाय वे सोचिए जो दे कार्य साध, मम सुत ही राजा बने बिना विघ्न निर्बाध। सुनो कहा कुब्जा ने रानी, इसकी विधि जो मैंने जानी। था मुझे तूने ही बताया, असुर सुरों ने समर रचाया। दंडक वन में एक किनारे बसते असुर महामतवारे, वैजयंतपुर का शंबर नामी था राजा कुपंथ अनुगामी। शतश चलता वह अति माया, सुरदल उसने मार भगाया। देव मिले दशरथ पे आए, दस्यु दमन को वे उठ धाए। तू भी उसके साथ गई थी, समर में साथिन हो रही थी। दस्यु दलों को दलित बनाते, मार काट कर दूर भगाते। घायल मूर्छित हुए सोही, गिरे सुरथ पर बेसुध होही। असुर घेरने दौड़े आए, पर तूने रथ वेग बढ़ाए। दस्यु दल से बाहर निकाला, पति प्रेम से आप संभाला। बहु स्वस्थ हर्षित होके ही बोले तुझे तब भूप स्नेही। शूरवीरता उर में लाई, तूने मेरी आयु बचाई। दो वर मांगो तुम मन माने, हे वीरे गुण ज्ञान निधाने। तूने कहा मम प्राण प्यारे, प्रेम पगे हैं वचन तुम्हारे। सब कुछ है अब यही कहूंगी, जब चाहूं तब वर ले लूंगी। वे दोनों वर मांग अभी ही, अवसर हाथ न आए कभी ही। भरत राज्य एक में पावे, अपन में राम मुनि हो जावे। 14 वर्ष रहे वनवासी, दंडक वन में वन प्रवासी। इसमें तव सुत प्रिय बनेगा, शत्रु विरोधी सर्व हनेगा। अटल राज की जड़ें जमा के, सुखी होगा सबको रिझा के। अब तुम कोप भवन में जाओ, क्रोध करो मुख नयन फिराओ। मलिन वसंत धर केश बिखेरो, धरती पर पड़ आंसू गेरो। भूप आए तो रहना रोते, मूंद नयन मुख दुखिया होते। बहुत उसे है तू तो प्यारी, सकता लोप न बात तुम्हारी। इतना है वह वश में तेरे, जी न सके जब तू मुख फेरे। तब कथन से वह उस बोली, जल अग्नि में कूदे अकेला। रुष्ट हुई जब तुझको जाने, है कौन कहना जो ना माने। कर निश्चय निज बात बना के, गई संपदा फिर से पाले। दोनों वर पर रहना हटीले, विनय नये से ना होना ढीली। यदि हीरे मोती दे नाना, तदपि तूने नहीं ललचाना। दस रोदन पर ध्यान न देना, आग्रह कोप कर वर लेना। इस शिक्षा पर जो तू चलेगी, तो वर दाव की खेती फलेगी। मान मान मम माननी रानी, मोहित कर भूपति वरदानी। कुब्जा की सुन बात, रानी मन बिगड़ा बहुत। करने को उत्पात, को भवन में वह गई। उठाकर सब बिछान, उलट पलट उपकरण कर। सूना किया मकान, भूडा भयकर कोपधर। भूषण जड़ित उतार, उसने फेंके दूर दे। मणि मोती के हार, गेरे तोड़ जहां तहां। लंबे केश बखेर, मलिन वस्त्र तन धार कर। करी न उसने देर, धूलि धूसिर धड़ किया। माथे त्योड़ी डाल, लिटी भूमि पर वह तभी। मुख मस्तक कर लाल, भोहे तान कमानवत। पड़े कटकर सुबेल, ऐसे थी वह पड़ रही। कोमल केश सतैल, रजयुत उसके हो गए। नागिन कुपित समान, बार बार बहु सांस ले। बनी बैर की खान, वह भल खाती बिलकती। आए ऐसे काल, पिया पत्नी को देखने। हर्षित बहुत निहाल, पर वहां दुर्घटना घटी। कैकई को सर्व सुनाने, योगराज अभिषेक बताने। भव्य भवन में भूप पधारे, लिए मनोरथ मन में भारे।
था वह मंडित शोभाशाली, धवल अमल सह आभ निराली, मोती माला जनमन मोहे, जड़े रत्न मणि उसमें सोहे, सुवर्ण सुखासन बहु सुहाने, वहाँ चित्र थे चित्त लुभाने, शुक कोकिल कूजे मधुबैना, हंस मयूर शुचे मृदु मैना, अशोक मालती सुमंधु गंधा, खिली मोतियां बेल अमंदा, सेवती सज सुगंध बहाती, केवड़ा केतकी थी लुभाती, चंपा चंबेली अति सुहाय, उसमें बेलें शोभा पाए, पुष्प वाटिका पुष्पित ऐसे, सोहे नंदन वन हो जैसे, वह गया जहाँ रहती रानी, उसने ना देखी मन हर्षानी, शयन शैया आसन पासूने, राग रंग रास रस विहीने, द्वार पालिका भूप बुलाई, हाथ जोड़ वह सम्मुख आई, पृच्छा पर उसने बतलाया, देव कोप देवी में आया, ठनका माथा यह सुनते ही, हुआ विमन वह सिर धुनते ही, चिंता चंचल चित्त बनाया, उसका हृदय अति घबराया, घटना घुरघट जब घट जाती, घोर घटा छाती पर छाती, हृदय की उलझे तब तारे, निसरे बेसुर सुर झंकारे, होने आवे जब अनहोना, भीतर हिलता कोना कोना, होनी हो जब ही बहु होनी, मस्तक फिरता बिगड़े बानी, व्याकुल मन निरप डगमगाता, बार बार था उखड़ा जाता, चलो उधर चला उधर वह पांव बढ़ाता, पीड़ा पाता चक्कर खाता, चाकर उसने पत्नी निहारी, धूल से लथपथ प्राण प्यारी, विद विषम विषवाणों से ज्यों हरित हथो हरिण पड़ी थी सो त्यों, देवी दिव्य देवपुर से ही, दैवदुत्यु हतगुण सुर से ही, गिरे भूमि पर तथा सियानी, दिखी उसको वह बिलखानी, डरकर उसने हाथ पसारा, उसके छूकर अंग पुकारा, कहो कोप क्यों तूने धारा, किसने कटु कुछ कहा करारा, नहीं कौन करम तुझे भाता, दुख दहा है कौन सताता, कौन रोग है कह तुझको ही, अपने वश समझो मुझको ही, कहो अभी जो तो भिषज बुलाऊं, जो कुछ चाहो वही दिलाऊं, अपने बल को जानन हारी, तू क्यों कुपिता है दुखियारी, किसका हनन मरण तू चाहे, तुझे धन बल किसका ना भाए, किस बंदी को मुक्त कराना, किसको चाहे धनिक बनाना, संपत धन जन जो कुछ मेरे है वे सब तो वश में तेरे, तेरा कहना टले न टाले, तेरी आज्ञा कौन न पाले, कहो वही जो मन में आवे, करूँ वही जीवन जी भी जावे, पुण्य शपथ ले धृति बधाऊं, जो तू मांगे वह दिलवाऊं, भानु किरण से ओस यताही, कर दूं तव अरिभस्म तथाही, फिर क्यों रूठ रही तू यों ही, कोप कठोर किया है क्यों क्यों ही, मेल अनमेल खेल निराले, तरुण जरट की जोड़ी वाले, विषम बहुत बने वहां बातें, दिन में दिखे काली रातें। 9वां सर्ग। मोह प्रेम वश भूप ने विनय वचन के संग रानी के हटकोप को करना चाहा भंग, मौन भाव को छोड़कर उग्र रूप को धार, वह बोली तब भूप को बदल नयन आकार, अनादर मेरा ना हुआ नहीं हुआ अपमान, तिरस्कार धिक्कार तथा हुआ न मेरा जान, प्रयोजन मम एक है तू सकता है पाल, प्रण कहे तो मैं कहूँ तुझको मन संभाल, मोह पाश में मुग्ध मन मंद स्मित के साथ, उसकी वेणी पर मृदु अपना धर कर हाथ, वह बोला मेरी शुभे है तुझको यह ज्ञान, तुझसे प्रिय नहीं मुझे धन सुखत सुख संपत प्राण, मुझको प्यारा है परम रामचंद्र गुणधीर, जेता जन जग का अजय परम पराक्रमी वीर, कहता हूँ मैं वचन यह उसकी ले सौगंध, करूँ वही जो तू कहे प्रण न होगा मंद, सफल करूँगा कामना तेरी हे बड़भाग, हो स्वस्थ तज कोप को हठ दुराग्रह त्याग, धर्म सत्य की शपथ का कहता हूँ इस काल, मैं मनोरथ वचन तब कभी न दूंगा टाल, मोहित माया मोह में मानपति महाराज, हो महामोहक मूर्ति उसने किया आकाज, हर्ष से बोली वह तब देव सनुज सुजन सुर संत, महर्षि मुनि सब साधु जन सुने सभी गुणवंत, सत्य संत शुचि धर्म पर तेज गुणों का स्थान, दशरथ देता है मुझे इच्छित वर प्रधान, साक्षी है सब आप सब तुम हो प्रमाण, वर देता है भूप यह पण पर धरकर प्राण, चहु ओर से उसने ऐसे घेरा वह घिरे मृग जैसे, बांधा वचनों बीच यथा ही, पड़े जाल में भीन मीन यथा ही, पंजे में पंछी हो जैसा, भूप किया वश उसने ऐसा, निजू जाल में मकड़ी ज्यों ही, जकड़ा निच वचनों ने त्यों ही, तब उसने वह कथा सुनाई, उसको दानव देव लड़ाई, दोनों वरों की कह कहानी, कहा मुझे वर दो वरदानी, आज भरत को भूप बनाओ, यूं पूर्ण वर एक कराओ, रामचंद्र अपर में जावे, वन में 14 वर्ष बितावे, दंडक वन में मुनिवत होही, सर्वकाल वहाँ रहे सोही,
कर वर दान वचन को पालो, स्व प्रण सच्चा आप बना लो। सत्य धर्म कहते मुनि ज्ञानी, महर्षि संत सभी जन ध्यानी। तुम सत्य में स्थिर हो जाओ, सत्य पाल स्वर्ग सुख पाओ। सुन वचन दारुण दुख देने, हृदय भेदक जी हर लेने। पीड़ित चिंतन हुआ तभी ही, घेरा शोक ने वह जभी ही। सुन्न बने उनके सब अंगा, मिटे विवेक विचार तरंगा। चेतन होकर पीछे मोही, लगा कोसने वह निज को ही। दीन दुखी अति हुआ उदासी, दिखी उसे वह दुख की राशि। सिंगनी से जो मृग भय खाता, उससे भूपति भीत दिखाता। लेता सांस अधिक बहु भारी, मंत्र मुग्ध यथा फणधारी। अहो धिक्कार तुझे मति मूड़े, वह दुराग्रह पर आरूढ़े। यह कहते ही मूर्छा आई, जड़ता अति उस पर तब छाई। हो सचेत फिर वे यों बोले, देवी दया कर शांता होले। राम ने तेरा क्या है बिगाड़ा, करे कोप क्यों उस पर भारा। विनयशील युत पुत्र हमारा, पूजे तुझे वह परम प्यारा। उसकी महिमा सुजन सुनाते, सभी लोग हैं कीर्ति गाते। लोक मानने गया वह माना, उत्तम पुरुष सर्व ने जाना। माँ माँ कह जो तुझे पुकारे, वचन शुचि विनयवान उचारे। ऐसे सुत को दुखी बनाते, तेरे अंग ना क्यों सकुचाते। जीवे जीव रवि बिना चाहे, उदक बिना खेती फल लाए। जी ना सकूं मैं राम विहीना, मरूं मीन जो जल से हीना। पापे पाप पतन पर से ही, पड़ा उठा ले पग डर से ही। कुटिल क्रूर कटु कर्म कमाते, किंचित भी तू नहीं लजाती। छोड़ बुरा हट सुत अपना ले, बहुत बिगड़ी बात बना ले। वैर विरोध को वृक्ष लगाना, दिन दिन दूने दुख है पाना। प्रिय भरत है मुझको कैसा, यदि परीक्षण है तब ऐसा। तो वर पहला मुझसे पाले, राजवंश की लाज बचा ले। सदा राम गुण पहले गाती, तू थी मन में अधिक हर्षाती। बनी वैरिणी अब क्यों एती, मुझे दुख दारुण है देती। राम भरत में भेद न लाती, दोनों तुल्य समझ सुख पाती। स्नेह सने सब सुख रसवाले, कहती मधुर वचन तू बाले। आज कोप की लेकर लाली, तू क्यों बनी विषम विष प्याली। प्रिय पुत्र को कर वनवासी, क्यों निज गल में डाले फांसी। रात दिवस जो तुझको सेवे, मात पिता मात मात कह अति सुख लेवे। ऐसे भक्त नम्र सुत सेती, कर द्वेष क्यों पाप है लेती। इतना है परिवार तुम्हारा, दासी दास गण का विस्तारा। उनमें उसका एक न द्वेषी, मिले ढूंढते अरि महेशी। सभी उसको निर्दोष बतावे, स्व पर जन उसके गुण गावे। ऐसे नर से वैर बढ़ाते, तेरे प्राण ना क्यों कम पाते। भूपर जो है सब कुछ मेरा, हुआ आज से सब भी तेरा। पर तो विनती इतनी मांगो, प्रेमी पुत्र राम को जानो। मैं कर जोड़ विनय करता हूँ, तब चरणों पर सिर धरता हूँ। राम को वन में ना भिजवाओ, मुझे बूढ़े के प्राण बचाओ। ऐसे बहुत बिलखते रोते, बार बार अचेत थे होते। सजल नयन भूपति बिल्लाते, रानी को थे अति समझाते। चतुर वही पर चाल बचावे, वचन बंद में सहज न आवे। मुख से वचन बिखर जब जाते, दूर गए फिर हाथ ना आते। दाव पेच चल चाल पेचीली, बात बनाकर बहुत रसीली। चतुर चातरी चलते चाले, दुर्बल का मन वशी बना ले। 10वां सर्ग। चरण पड़ा बलहीन, तड़पता राजा मीनवत। दारुण दुख से दीन, देख दया से दूर वह। बोली देख वर आप, अब पछतावा क्यों करो। वृथा बहुत विलाप, सत्य धर्म का लोप है। मर्यादा नहीं तोड़, पुत्र प्रेम के पाश पर। प्रण पालन न छोड़, पाप शाप से आप डर। साक्षी सब कर लोभ, सिद्ध ऋषि सुर पास्तु। सत्य भंग का को पावेगा स्वधर्म हन। रोना धैर्य त्याग, कृपण कायर कर्म है। प्रण सत्य से भाग, जाना अति अपधर्म है। जैसे विषधर व्याल, कुपित उछल जन को डसे। तथा नयन कर लाल, पति को वह थी ताड़ती। फिर बोली स्वरतान, भंग करे प्रण तू यदि, तो मैं निज जी जान नष्ट करूंगी ही अभी। विष प्याला कर पान, तेरे सामने मैं अब करूं प्राण की हान। यदि राघव राजा बने, शोकन का सुख मान, सह ना सकूं मैं एक पल। तुरंत मरूंगी आज, राम बनी नहीं हो यदि। बना मोह में मूड, मम हित हत्या कारण तू। घोर वैर कर गूढ़, बड़ा शत्रु है बन रहा। प्रण वचन कर नाश, वंश विदूषक बन बड़ा। कर कुल धर्म विनाश, होगा तू अति नार की। सुन ले मेरी बात, भला कहे जग वा बुरा। चाहे हो उत्पात, भूप भरत तो कीजिए। बनी पाप की बेल, कोप कलह कंटक लदी। फूट भेद अनमेल,
विस्मय वह फल धारिणी, भार्या भ्रांता देख हटीली, हुई भूप की धैर्य ढीली, बुझे दीप सा दीखा सोही, विस्मित सुन्न विमन अति होही, नीरव बन निज नयन पसारे, पत्नी को एक टक वह निहारे, मौन मूर्ति मत्त समाना, गया मंत्र मुग्ध सा माना, किंचित चेतनता जब आई, बोला उसे वह हो सहाय, स्वसुत को वन में भिजवाना, है जीते जी ही मर जाना, जिसे प्रेम से पोसा पाला, उसको देना देश निकाला, पाप परम है पातक भारा, निंदा जगत करेगा सारा, और पतिसुत निज की भलाई, है समझ तज देना लढ़ाई, स्वघर की अति फूट बुराई, अति अपमान करे हंसाई, है सगे संबंधी बुलाए, मित्र भूप गण भी हैं आए, सुनकर कलह कलेश हंसेंगे, कुवचन बाण कठोर कसेंगे, पूछे व्योवृद्ध जभी जो, क्या कहूँ मैं उनको तभी तो, अपने घर की पोल बताना, जगत में अफसोस है कमाना, रामचंद्र है बहुत प्यारा, मेरा जीवन प्राण सहारा, उसको यो बनवास दिलाना, है अत्यंत अपराध बढ़ाना, मंजुल मधुर कथन कर जोही, शशि सरम सम सुंदर शीतल को ही, देश निकाला घोर सुनाना, वज्र कमल पर है बरसाना, शुचि विनीत जो आज्ञाकारी, तो क्षमा शम दम का आधारी, जब देखूंगा वन को जाता, मैं मरूंगा तभी बिल खाता, दीन दयालु जो है दानी, धर्म कृतज्ञता युत अमानी, उस देवोपम को वन देना, घोर पाप है सिर पर लेना, जिसमें सत्य मित्रता राजे, शोच त्याग तप विद्या विराजे, सेवा सरलता स्थिर जिसमें है, वैर भाव क्यों नर उसमें है, निर्वासन निर्दोष का होना, पाप बीज है जग में बोना, हो विप्र निंदित सुरपाई, त्यों बढ़ेगा मेरी बुराई, कल्पलता समतन जस दीखे, चरण सुकोमल कमल तरीखे, सुख संपन्न वह शटरस भोगी, कथम बसे वन में बन योगी, कर्ण में कुंडल लहलहाते, मुकुट मोती मणिशो जगमगाते, जिसके वेश केश अति भाते, कर लज्जा उसे वन भिजवाते, शशिमुख सिया पिया को जाते, जब देखेगी अश्रु गिराते, सुन तब उसकी गदगद बानी, होगी मम जीवन की हानि, पति यति गुणी सबल स्नेही, वन को जाता जान व्यदेही, प्राण तजेगी तत्क्षण दीना, मरती मीन यथा जलहीना, कौशल्या सुख संपदा राशि, बनी सदा रहती तव दासी, निर्वासन तस पुत्र को देते, क्यों करे कटु कर्म तू एते, प्रेम स्नेह तुझसे था मेरा, आदर समान जो था तेरा, घातक घोर घटा वह सारा, वज्र घात उत्पात यह भारा, तेरे सुख साधन की बातें करते काटी मैंने रातें, अब उसका है यह फल पाया, तूने घोर अनर्थ मचाया, विष मिश्रित मदिरा हो जैसी, तब प्रीति हुई मुझको ऐसी, कर कुपथ्य हो दुखिया रोगी, दुखी बना मैं ऐसे भोगी, खेले बाल सांप से ज्यों ही, तुझसे प्रीति करी मैं त्यों ही, व्याध गीत से हरिण यथा ही, मैं तब मोह में फंसा तथा ही, हास विलास रास रस झूठे, स्नेह प्रेम संलाप अनूठे, करके तूने मुझे लुभाया, वचन जाल में पंछी बनाया, तब मोह की मोहित विलासी, रहा कंठ में फले डाले फांसी, अब मैं हूं अति ही पछताता, बद विहगवत बहुविख लखाता, लोक लाज को मन में लाओ, पाप कर्म से तो डर जाओ, अनर्थ अन्याय करना त्यागो, अनीति निश्चय से तुम भागो, भ्रातृ भक्त भरत है भारी, भावुक भव्य भला आचारी, कथन न मानेगा वह तेरा, समझ सुनिश्चित निश्चय मेरा, फिर क्यों है तू पाप कमाती, रघुवंश की आन गवाती, मुझे मारकर क्या यश लेगी, उत्तर जन जग को क्या देगी, पत्नी सती मैंने तू जानी, प्राण प्रिया थी मन से मानी, पर तूने सब झूठ बनाया, रचकर मुग्धे मिथ्या माया, हाय हनन हुआ मैं अभागा, पूर्व पाप कर्म है जागा, जिससे आज तू हो हत्यारी, बनी बिगाड़ रही है सारी, मुझको है विश्वास यह पूरा, विनीत शुचि ज्ञानी सुत शूरा, सुन आज्ञा वन को ततवेला, जाएगा वह तुरंत अकेला, ऐसे सुत सुशील को यूं ही संकट में करती है क्यों ही, हाथ जोड़ विनती है मेरी, पुत्र प्रेम बसा एक बेरी, घोर सघन वन में न जावे, रामचंद्र यहीं सुख पावे, हठ छोड़ कहाँ कर ये ही, पुत्र सुदान दया से देही, तेरे समीप मैं हूँ आता, चरणों पर हूँ शीस झुकाता, करुणा करके कलह करारी, तजकर हो सुशांत प्यारी, यह कहते भूपति तब दौड़े, पद छूने को दोकर जोड़े, अश्रुधारा अटूट बहाते, कंपित काय अति डगमगाते, अनाथ दीनवत विल विलाते, बाण विधवत वेदना पाते, मूर्छा सहित गिरे वे ऐसे,
व्याधि घोरग्रस्त गिरे जैसे। हो सचेत वे फिर रोते, विनय करते थे दुखित होते। हाथ बांध बहु बार मनाते, ऊंच नीच सब कुछ समझाते। पर कटुकाए कलह की मारे, कसती वह कुवाक्य कटारे। बार बार वर मुख पर लाती, कायर कहकर उसे लजाती। ज्यों जन जल में गोते खावे, घन में शशि फिर घिर जावे। अचेत सचेत हो वे त्यों ही, विद विहग बहु तड़पे ज्यों ही। पल पल रात्रि बढ़ती जाती, उनकी वेदना थी बढ़ाती। क्षण क्षण लगता उनको भारी, प्राण पीड़न पीड़ाकारी। रानी को उल्हाने देते, दीन दशा में करवटे लेते। दीर्घ सांस छोड़ घबराते, पुनरपि मूर्छित वे हो जाते। मिल निशा निराशा दोही, दीर्घ दारुण दुखद होही। काल रूप हो उसे सताती, विषम विश्वत व्यथित बनाती। 11वां सर्ग। दशरथ की वह रात बीती रोते दुख में, आई जो प्रभात वह भी नव दुखड़े लिए। रीति नियम अनुसार वंदी वर बोले सभी, जय जय शब्द उचार उसके जगने के लिए। बाजे बजे विशेष गीत सरस सुर से सने, हुए बोले नरेश राग रंग सब बंद हो। कहा पत्नी ने भूप अधीर न बनिए ऐसे, पुत्र प्रेम में आप विलाप न करिए ऐसे। प्रण सत्य कर लोप ना सिर अग धरिए ऐसे, सुत ममता में मग्न वृथा न मरिए ऐसे। भेद सचिव सुमंत राम को अभी बुलाओ, दे आदेश तुरंत उसे वन में भिजवाओ। करो भरत को वो प्रण सब सत्य बनाओ। मुझको वर कर दान आप उऋण हो जाओ, इत्यादि कर कथन अति उसने उसको सताया। कोड़े से सद अश्व पीट जो जाए चिढ़ाया, कर व्याकुल बहु भांति तथा वह क्रुद्ध बनाया। प्रण प्राण में पड़ा पीड़ कर उस अधिक तपाया। सूर्योदय के समय स्वयं वशिष्ठ पधारे, सर्व सामग्री सहित लिए संग शिष्य प्यारे। निरखे मुनि ने सभी पंथ सूची सज्जित भारे, हाट बाट सब चौक सोहे सुशोभित सारे। घर मंदिर वर द्वार गलित सब मार्ग कूचे, सिक्त स्वच्छ समशुचि बने वे ऊंचे नीचे। उत्सव का सज साज सुंदर सोहे समूचे, देव विमान समान सजे सुसदन अति ऊंचे। नगर निरखते तथा ऋषिवर आगे आए, राजभवन को देख चित्त में अति हर्षाए। सभी सभासद वहां खड़े थे सजे सजाए, बहुत वेदवित विप्र वहां थे शोभा लाए। राजद्वार पर ठहर मुनि ने देखा सचिवर, विद्या ज्ञान की खान न्याय नीति का महाधर। राजा का विश्वस सुमंत्र सुगुण शक्तिघर, कोमल मधुर विनीत नरवर निर्भय निपुणतर। कहा ऋषि ने उसे भूप पे भद्र जाइए, मेरा शुभ संदेश विनय से जा सुनाइए। है सामग्री सजी उन्हें गिनकर बताइए, अभिषेक की सुवस्तु विधि से सब समझाइए। सब है कलश सुवर्ण पूर्ण सिंधु गंगा जल के, चंदन औषध रत्न मोती मणि महाजल के। मंगल मकारक कुशा फूल फल पुंज कमल के, अश्वस्ति शुभ सिंह बैल भी रंग धवल के। छत्र चवर इत्यादि यहाँ सब सज्जित अब हैं, सचिव सभासद वर्ग विप्रगण आया सब है। मंगल शकुन विशेष समय शुभ अवसर ढब है, आओ करिए तिलक मुहूर्त उत्तम जब है। मुनि के सुन यह वचन भूप को बोला जाकर, हाथ जोड़ हो नम्र विनय से शीस झुकाकर। ऋषि मुनि लिए साथ खड़े हैं गुरुजी आकर, देव दो दर्शन दिव्य दया जन दल पर लाकर। राजे नागर पंच सभी जनपद के नेता, शूरवीर नरधीर सेनापति शत्रु जेता। बलगण दल के मुखी मुनिवर वेद के वेता, खड़े सभी हो सजे द्वार पर भेदी भेता। निद्रागत उसे जान विनय से लगा जगाने, बनकर बहुत विनीत स्तुति वह लगा सुनाने। बोला हे नरदेव दिव्य होते हैं गाने, जग कर है जन सर्व कर्म करते मन माने। भरे सिंधु में हर्ष उदित जो सूर्य होकर, भूमि का दो चमका रवि शशि तिमिर को खोकर। विधि में बसते वेद यथा तस मन को धोकर, त्यों जन को के दो हर्ष उठकर सेत से सोकर। उठिए ऐसे नाथ यथा रवि उदयाचल से, निसरे सरस सुगंधि महकते पदम कमल से। शीतल बहे समीर ससीकर सरित सलिल से, जन हर्षित करो तथा मोहन मुख मधुर अमल से। किंचित नयन उखाड़ भूप ने सचिव निहारा, कहा होकर उदास नातु दुख दे यो भारा। दीन देखकर देव हुआ वह कंपित सारा, कुछ हटकर हो खड़ा बना विस्मित भय मारा। दारुण दुख से दीन देखकर रानी पति को, बोली उसे तुरंत छोड़ शुभ करम सुमति को। समझो सचिव स्नेही राजा की शिथिल गति को, राम उत्सव से यह हर्षित सुख लेता रति को। जय श्री राम।